विषय क्या या माझा महाराष्ट्राच्या विशेष बातमीपत्रामध्ये आपलं स्वागत आहे। शाहीनबाग नांदेडची आवाज या धर्तीवर आपण आलेले आहोत। या देगलूर नाका बरकत कॉम्प्लेक्स या ठिकाणी आपण पाहू शकता हे धरणे आंदोलन चालू आहे। या धरणे आंदोलनात अनेक युवकांनी आपले स्वतःच्या खर्चानी NRC नो CA नो NPR या नावाचे भारताचा एक नकाशामध्ये लाईट लावलेला आहे। LED लाईट लावलेले आहेत। यांचा पाहू शकता आपण या ठिकाणी की त्यांना आपले स्वतःच्या पैशांनी हा खर्च केलेला आहे। आपल्या सोबत काही युवक आहेत, त्यांच्याशी आपण भेटणार आहोत, त्यांच्याशी विचारणार आहोत। आज आपल्या सोबत या भारताच्या नकाशावर नो NRC नो NPR नो CA लिहिलेले यांनी स्वतःच्या खर्चाने ह्या मुलांनी याच्यात योगदान केलेलं आहे। यांच्याशी आपण विचारणार आहोत की ह्या कशा पद्धतीने ह्यानं तयार केलेले आहेत। ये जो बनाए हुए आपने, आप कहाँ से हो और आपका नाम बताइए और आपने कौन इसमें जो मेहनत किया है उनका? मैं खंदार से हूँ। ये हमारे दोस्त है मुबारक भाई, इन्होंने तैयार किए और हमारे अकबर साहब हैं, इन्होंने कोई लाइटिंग वगैरह डाले। कमेटी का और लोग हैं वो नहीं आए गए वाले हैं। आपने जो देश का भारत का नक्शा बनाया है उसमें तिरंगा कलर भी दिया है और उसमें जो भी लिखा है नो NRC नो CA नो NPR, आपको क्या लगा है इसके अंदर, क्या ऐसा दिमाग में आया कि आप ये बना सके? ये हमारे मुबारक भाई का आइडिया है, इन्होंने देखे समझो और इन्होंने बनाए कर लाए। तो इन्होंने जिनके प्रोग्राम बहुत हुए रात के आते ये बनाए। आप मुबारक भाई, इसके अंदर आप काफ़ी मेहनत करते हैं, आपके साथ में कितने लोग जुड़े हुए हैं? मेरे लोग में कम से कम 20 लोग जुड़े हैं। फिर दोस्त है मेरे ग्रुप के, वो किस तरीके से इसके अंदर योगदान देते हैं इस धरने आंदोलन में? कुछ भी खाने का रंग, कुछ भी रंग, सब हर चीज़ करते हैं। आप जो बनाए हुए हैं ये लाइटिंग का जो लगाए, तो इसमें देश के वास्ते आपके दिल में क्या चीज़ है? आप इस तरीके से क्या बताना चाहते हैं? मोहब्बत बताना चाहते दिल देश के लिए। और आपने जो लिखा है इसके अंदर, इसके बारे में? अब जो दिन में तो पहले बहुत लगे NRC के फोटा बहुत लगे वाले, रात के लिए वाला ये लाइटिंग के लिए कुछ अच्छा नहीं होने से रात के लिए बनाया हूँ। क्या लगा इसमें? हमारे दोस्त ने बिल्डिंग वाले ने अच्छे तरीके से नक्शा बना के दिया और लाइटिंग पूरी मैं लगाया अंदर लाइटिंग। तो कुल मिला के कितने लोग थे आपके साथ? 20 जन, मतलब हम अभी जो बनाते बैठे थे 5 जन थे, बाकी जो वेटियाँ काम तो वहाँ 5 बच्चे वहाँ। और भी क्या क्या सोचा है आपने जिस तरीके से? ऐसे कम से कम 8-10 बनाने वाले बच्चे हमारे दोस्त पूरे बच्चे। बनाने के कारण आपको क्या है, धरने में धरना है जो बिल आया हुआ है ये नागरिकता संशोधन कायदे के विरोध में बनाए, तो या आप भी ऐसे कोई भी काम करते रहते हैं समाज? कुछ भी काम, समाज के लिए कुछ भी काम करते हैं। क्या करते हैं? हमारे मुन्ना भाई है, कासिम भाई है, मुन्ना भाई, कासिम भाई, ये हमारे शकू भाई है, उबैद भाई है, ये हमारे एकता भाई, जुबैर भाई है और फ़हीम भाई कुरैशी है, ये हमारे भाई चौश है, फिर अकबर भाई है। बहुत से जनों है, कम से कम 20-30 जनों का ग्रुप हमारा है बच्चों का। ये लोग आते हैं यहाँ पर, उनके लिए चाय का इंतजाम पूरे बच्चे कमेटी हमारा सब करते हैं। खाने के लिए खाना बन गया था यहाँ पे, कच्ची कमेटी जमात से खाना बन गया था, हमारे बच्चे उसको खिलाने का काम करते हैं यहाँ। सायनगर में रहते, सायनगर कहीं फला, हम 2-3 एरिया के बच्चे हैं पूरे। आगे जब भी जरूरत पड़ी इंशाल्लाह आगे रहेंगे, सबके आगे रहेंगे। से बिलोंग करते हैं और आप कैमरे के साथ बोला और अपने दोस्तों में कि आप क्या क्या काम बजा रहे हैं यहाँ पे, इसमें क्या योगदान है आपका? किधर देखें हमारे जो, मेरा नाम तो पहले सैयद जुबैर है। हमारे जो बच्चे साई नगर, क़य्यूम प्लाट, अली नगर, ये बच्चे जो जब तक फुटेज चालू हुआ ये जब से ये बच्चे टोटल खिदमत, डेली सुबह में नाश्ता, लेडीज़ के लिए बिस्किट, ठंडे का इंतज़ाम, खाने का इंतज़ाम, पानी का इंतज़ाम, ये पूरे हमारे नौजवान जो जितने भी है अली नगर, क़य्यूम प्लाट, साई नगर, ये मिलकर कर रहे हैं। और इंशाल्लाह ये जब तक फुटेज रहेगा
आने वाले जब तक जितने भी दिन रहेगा उसको भी हम आगे और करने के लिए तैयार हैं। और ये जो आज हमारे दोस्त ने मुबारक भाई ने जो भारत का नक्शा बनाए, ये दिल के विरोध में बनाने वाला है और इंशाल्लाह ये और बनाकर भी हम हर एरिया के चौराहे पे लगाएंगे। और कोई भी सामाजिक कार्यक्रम रहा तो आप बिल्कुल बढ़ चढ़ कर हाँ, कोई भी अगर सामाजिक कार्यक्रम रहा तो हमारे पूरे वार्ड के समझो साई नगर, करीम प्लाट, अली नगर के बच्चे और कोई मिलजुल कर हम काम करते हैं पूरे समाज के लिए। ये एक समाज के लिए नहीं करते हम, पूरे और जितने भी समाज है उतने समाज के लिए हम आगे बढ़ चढ़ के काम करते हैं। आज़ादी, अरे अभी रात को आज़ादी, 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 बच्चे पूछा आज़ादी, सारे बोले आज़ादी, बच्चे पूछा आज़ादी, छठी बोले आज़ादी, आज़ादी, गरीबी से आज़ादी, भुखमरी से आज़ादी, बेकारी से आज़ादी, बेकारी से आज़ादी, छुआछूत से आज़ादी, ऊंच नीच से आज़ादी, भेदभाव से आज़ादी, पक्षपात से आज़ादी, आज़ादी, हम छीन के लेंगे आज़ादी, हम लड़के लेंगे आज़ादी, हम लड़के लेंगे आवाज़ दो, आवाज़ दो, हम क्या चाहते हैं? आज़ादी, हक हमारा आज़ादी, जान हमारी आज़ादी, जान से प्यारी आज़ादी, जो तुम ना दोगे आज़ादी, हम लड़के लेंगे आज़ादी, हम छीन के लेंगे आज़ादी, हम लेके रहेंगे आज़ादी, आज़ादी, मनुवाद से आज़ादी, आज़ादीवाद से आज़ादी, आज़ादीवाद से आज़ादी, आतंकवाद से आज़ादी, पूंजीवाद से आज़ादी, भुखमरी से आज़ादी, गरीबी से आज़ादी, तानाशाही से आज़ादी, कहने की भी आज़ादी, ना कहने की भी आज़ादी, कुछ कर जाने की आज़ादी, लिखने पढ़ने की आज़ादी, कहने सुनने की आज़ादी, मिलने जुलने। आता आपल्या दुचाकीला सजवा फॅन्सी स्पेअर पार्ट, नवनवीन डिझाईनचे फॅन्सी LED, फॅन्सी मीटर, हँडल वेट लाईट, इंडिकेटर, फुट रेस्ट, हँडल वेट मीटर, फॅन्सी लिव्हर, LED पट्टी, 2 व्हीलर रिमोट किट उपलब्ध। नवनवीन आकर्षक डिझाईनचे फॅन्सी पार्ट मिळण्याचे एकमेव ठिकाण, एक वेळ अवश्य भेट द्या। टॉप ऑटोमोबाईल, हिंगोली गेट, नांदेड।